छोटी बहन के द्वारा ये भवन नृत्य की प्रस्तुति की जा रही है और आप सभी यूं ही बैठे। एक बार निवेदन करूंगी इनके लिए तालियां होनी चाहिए जोरदार इनकी हिम्मत के लिए। हाथ में चुड़िलो सोवे हमारे बाजुड़ा रोसरी कारे हरे हाथ में चुड़िला ए सोवे तारे बाजुड़ा रोसरी ए कोई मेहंदी रो रंग लाल मेहंदी रो रंग लाल हाय चित्तोड़ वाली मां ए कोई मेहंदी रो रंग लाल माड़ी चित्तोड़ वाली छोटी बहन का बहुत ही सुंदर प्रदर्शन हो रहा है। लोहे की नुकीली कीलों के ऊपर आप सभी को नृत्य करके बता रही। जोरदार दिल से तालियां होनी चाहिए। 1 2 3
ऊंचो ऊंचो देवल थारा ऊंचो ऊंचो